भगत पढ़ते हुए सतगुरु का शीश लै करके आ रहे हैं। आनंदपुर साहब आ करके कलगिया वाले पातशाह महाराज जी ने सतगुरु पातशाह के शीश का सत्कार किया। गुरमुखों प्यारे अलाहिया का पाठ किया है। गुरमुखों सतलुज दरिया से गए ने शीश का सत्कार करके गुरमुखों प्यारे इशनान किया है। वस्त्र बदले ने गुरमुखों प्यारे साडे आ लोग की कहते जी ये हिंदू मत है। जेकर किसी प्राणी को चढ़ाई कर जाए ना कहते भी सानू नहाना पै जाए ये ना हो डरते नहाओ। कई लोग डरते नहाते ने ये मन मत ही है जो डरता नहाता है कोई तो। गुरमुखो जे किसी प्राणी के मगर जाते हो इशनान करो वो वस्त्र जो धोवो धो के फिर गुरुद्वारे आओ नवे वस्त्र पा के गुरु के चरणों गुरु ग्रंथ साहिब जी के चरणों में आओ फिर गुरु के पासों उपदेश लो। तो गुरु सानू की कह रहा है अलाड़िया के पाठ के सतगुरु सच्चे पातशाह ने